जय जय नमः पार्वती पति शिव हर हर महादेव। सिद्धलिंग एल्ला लिंग सिद्धरामेश्वरर घन आश्रय पड़ेदंत नम बालेयोगी मुरुगराजेंद्र महा स्वामीगळ दिव्याचरण क्रमल्लि सेवे सल्लिसुत्त अक्रांत कोटि ब्रह्मांडोडिय समर सद्गुरु एल्ला लिंगेश्वर महाप्रभुगळ दिव्याचरण क्रमल्लि जन्म जन्मांतर जन्म जन्मांतर सेवे सल्लिसुत्त अदरंते मडदोळगे भागियागुवंत मडद मुनभाळ कुळितिरुव समस्त भक्तादिगळ ಮನದಲ್ಲಿದ್ದಂತ ಭಕ್ತಿಗೆ ಶರಣಾರ್ಥಿ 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 ಇವತ್ತಿನ ಮಠದ ವಿಷಯ ಹೇಳಿದ್ರು ಇಕ್ಕಂತದ್ರು ಸುಟ್ಟಿ ಹ್ಯಾಂಗ ಕಮ್ಮಾಯ್ತಪ್ಪ ಸುಗಂಧವಾದ ಜನ್ಮ ಸುಂದರವಾದ ಜನ್ಮ ಅನಂತ ಅನಂತ ಅಪರಂಪಾರ ಮಹಾಂತ ಸಾಕ್ಷಾತ್ ಪ್ರಭು ಬ್ರಹ್ಮ ಜ್ಯೋತಿ ಸ್ವರೂಪ ಈ ಜನ್ಮಕ್ಕೆ ಭಾಗಿಯಾಗಿದ್ದೇವೆ ನಾವೆಲ್ಲ ಪುಣ್ಯಾತ್ಮಗಳು ಈ ಜನ್ಮ ಸಿಕ್ಕಿದ ಇದಕ್ಕೆ ಉಪಯೋಗ ಮಾಡಬೇಕು ಇದಕ್ಕೆ ಬಿಡಬಾರದು ಸಿಕ್ಕಿದ ಬಂದೇ ಹೋಗ ಬಿಡಲಾರದ ಇದಕ್ಕೆ ಒಯ್ಯಬೇಕು ಈ ಜನ್ಮ ಬಾಬಾರಿ ಬರಲ್ಲ ಈ ಜನ್ಮ ನರಕ ಜನ್ಮನೇ ನರಕ ನರಕೆ ಯಾಕೆ ಹೇಳಬೇಕು ಅಂತ ಕೇಳ್ತಾರೆ ಇದು ಯಾಕೆ ಹೇಳಕ್ಕೆ ಇಷ್ಟಪಡ್ತಾನೆ ಕೇಳಿದ್ರೆ 9 ತಿಂಗಳು 9 ದಿವಸ ತಾಯಿ ಹೊಳಿ ಹೊಟ್ಟೆ ಒಳಗೆ ಕ್ಯೂ ರಕ್ತದೊಳಗೆ ಎಷ್ಟು ನರಕ ಭುಗಿಸಬೇಕು ಎಷ್ಟು ನಕ್ಷ ಭುಗಿಸಬೇಕು ನರಕ ಇದು ನರಕ ಮ್ಯಾಗಿನ ಮೃತ್ಯು ಲೋಕ ಇದು ಎಂದೂ ಬಿಡಲ ಸಾಧ್ಯ ಇಲ್ಲ ಯಾರಿಗೂ ಬಿಟ್ಟಿಲ್ಲ ವಯದೇ ವಯದು ವಯದೇ ವಯದು ಯಾರಿನೂ ಬಿಡಲ್ಲ ಸಾಧು ಸಂತ ಹರಗುರು ಚರಣಮೂರ್ತಿ ಯಾವನೇನೂ ಬಿಟ್ಟಿಲ್ಲ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ವಯದೇ ಬರ್ತಾ ಇದಕ್ಕೆ ಯಾರಿನೂ ಬಿಟ್ಟಿಲ್ಲ ಮರ್ತಿ ಲೋಕದ ಇದು ಇದರೊಳಗ ಬಚಿಸಬೇಕಾದ್ರೆ ಸಮರ್ಥ ಒಂದು ಶುದ್ಧ ಭಾವದಿಂದ ಮನಭಾವದಿಂದ ಶುದ್ಧ ಮನಸ್ಸಿನಿಂದ ಯಾವಾಗ ಭಕ್ತಿ ಮಾಡಿ ಲೋಕ ಕಲ್ಯಾಣಕ್ಕಾಗಿ ಲೋಕ ಪರ ಆತ್ಮಕ್ಕಾಗಿ ನಾವು ಯಾವಾಗ ಸೇವೆ ಮಾಡ್ತೇವೋ ಸ್ವಲ್ಪ ಇಲ್ಲಿ ಇವನು ಹೋಯ್ತಾನ ಆದ್ರೆ ಸ್ಥೂಲ ಶಾಶ್ವತ ಅದ ಪುಣ್ಯ ಸಂಕೊಂಡದ ಆಗಿನ ಪುಣ್ಯ ಈಗ ನೋಡ ಈಗಿನ ಪುಣ್ಯ ಮತ್ತೆ ನೋಡ ಸಂಕಟ ಬರೋದೇನಿಲ್ಲ ಈ ಬಹುದ ಭಾಗಿಯಾಗಿದ್ದೀವಿ ಬಹಳ ಎಚ್ಚರಾಗಿಂದ ಎಚ್ಚರಿಂದ ನಾವು ಯಾವಾಗ ನೀವು ಜೀವನ ಸಂಸಾರ ಸಾಕ್ತೇವೋ ಈ ಜೀವನ ಒಂದು ಭಕ್ತಿ ಮುಳ್ಳ ಸಾಧ್ಯದ ಅರು ಬರ್ಲ ಸಾಧ್ಯದ ಶೋಭಾವ ಮಾಡಕ್ ಸಾಧ್ಯದ ಮನ ಅಂಗದರ ಮನ ಮನ ಮಂದಿರದೊಳಗೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಶಾಂತಿ ಬರಲ ಸಾಧ್ಯ ಅದ ಹರಗುರು ಚರಮೃತ ನಾಮಶ್ರವಣ ಮಾಡುತ್ತಾ ಮಾಡುತ್ತಾ ಶಿವ ಜಪ ಆಗಲಿ ರಾಮ ಜಪ ಆಗಲಿ ದುರ್ಗ ಜಪ ಆಗಲಿ ನೀವು ಯಾವ ಜಪ ಮಾಡ್ತಿರೋ ಜಪ ಮಾಡ್ರಿ ನಿಮ್ ಮನಸ್ಸಿನೊಳಗೆ ಯಾವ ದೇವ್ರು ಕೊಡ್ತಾನೋ ಆ ದೇವ್ರ ಜಪ ಮಾಡ್ರಿ ನಿಮಗೆ ಯಾವ ಟೈಪ್ ಇರ್ತದೋ ಆ ಸಂಸ್ಕಾರ ಮಾಡ್ರಿ ನಮ್ ನಾಲ್ಕು ವೇದ ಆರು ಶಾಸ್ತ್ರ ಅಠರ ಪ್ರಾಣ ನಾಲ್ಕು ವೇದ ನಾಲ್ಕು ವೇದ ಆರು ಶಾಸ್ತ್ರ ಅಟ್ಟ ಪ್ರಾಣ ಯಾವನು ಪಾಠ ಮಾಡ್ರಿ ನಮಗೊಂದು ಗುರಿ ಅದ ಒಂದು ಹಾದಿ ಅದ ಜೀವದೊಳಗ ಸಿಟ್ಟು ಯಾ ಹ್ಯಾಂಗ ಕಮ್ಮೈತ ಅಂತ ಕೇಳಿದ್ರು ಇವತ್ತು ಸಿಟ್ಟು ಮೇನ್ ಪಾಯಿಂಟ್ ನಮಗ ಸಂಸ್ಕಾರ ಬೇಕು ಜಬ್ ಹಮಕು ಸಂಸ್ಕಾರ ರೈತೋ ಹಮ್ ಕುಚ್ ಬನ್ ಸಕ್ತೆ ಕುಚ್ ಕರ್ ಸಕ್ತೆ अगर हमको संस्कार नहीं बोलो तो जीवन में हम कुछ करने वाले नहीं हमारा जीवन व्यर्थ हमारा समय व्यर्थ हमारा समय व्यर्थ हम हमारा जीवन में जो भी हम भोगत रहे वो व्यर्थ जो भी हम कर रहे सब व्यर्थ संस्कार होना जरूरी है गुस्सा हमारा कंट्रोल में लाना बोले तो करना क्या गुस्से के वास्ते संस्कार मानव
के वास्ते बहुत अमूल्य काम करता। जीवन भोदोलग सिटी हंग कम क्र ಸಿಟ್ಟಿಂದ ಭಲೆ ಬೆಳೆ ತೀಸ್ ಫೇಲೈತದ ಭಳೆ ಬೆಳೆ ತೀಸ್ ಫೇಲೈತದ ಸಿಟ್ಟಿಂದ ಬರ್ಬದೈತೇವಿ ನಾವು ಹಾಳೈತೇವಿ ಹೊರತ ಉನ್ನತ ಆಗಲ್ಲ ನಾ ಬುದ್ಧಿ ಬರಲ್ಲ ನಾ ಜ್ಞಾನ ಬರಲ್ಲ ಅರು ಬರಲ್ಲ ನಾ ಸೋಜ್ ಬರಲ್ಲ ನಾ ಸಮಜ್ ಬರಲ್ಲ ಜೀವನದೊಳಗ ಭಲೆ ಬೆಲೆ ಹೆದ್ದಂತ ವ್ಯಕ್ತಿ ರಾಜ ರಾವಣ ಹೋಗ್ಯನ ಹೆಣಕಶಕ್ ಹೋದ ಇವತ್ತಿನ ಬಹಳಷ್ಟು ಮಂದಿ ಹೇಳ್ಬೇಕಾಗ್ಯದ ಎಲ್ಲಾ ಎಲ್ಲಾ ಇರ್ಲಕ್ಕಾಗನು ಸಿಟ್ಟು ಒಂದಿತ್ತು ಜೀವನದೊಳಗ ಆ ಸಿಟ್ಟು ನಮಗ್ ಕುಟ್ಟು ಕುಟ್ಟಿ ಪೂರ ಬೂದಿ ಮಾಡಿತ್ತು। ಈ ಜಗತ್ ಮೇ ಜೋ ಭೀ ಇನ್ಸಾನ್ ಆಯ ಹೇ ಸಬ್ಕೋ ಯೇ ಗುಸ್ಸಾ ಹೈ ನಾ ಸಬ್ಕೋ ಬರ್ಬಾದ್ ಕರ್ ದಿಯಾ ಇಸ್ಮೇ ಏಕ್ ತೋ ಬಚ್ಕೆ ಮೇ ಗಯೇ ಸಬ್ ರಾಕ್ ರಾಕ್ ಬನ್ ಗಯೇ ರಾಕ್। गुस्सा आना जरूरी है, गुस्सा का आना कैसा? देश के वास्ते बॉर्डर पे हमारे वीरवानों नौजवानों सैनिक जो है ना बॉर्डर पे उन लोगों को गुस्सा आना जरूरी है। कहीं के वास्ते? देश के वास्ते। देश के अंदर हम पे माता है, बहन है, भाई है, मंदिर है, मस्जिद है, चर्च है, अच्छे है, बुरे है, सबके वास्ते इसको ले जाना है। गुस्सा अच्छा है? गुस्सा किसके वास्ते अच्छा है? गुस्सा करना अच्छा है? एक आदमी गुस्सा अच्छा है, एक आदमी गुस्सा खराब है। गुस्सा नहीं तो कुछ नहीं, गुस्सा होना जरूरी है। बट अगर हमारा नौजवान वीरशूर जवानों को अगर गुस्सा नहीं रहे तो हम सुकून की जिंदगी नहीं जी सकते। गुस्सा है बोल के हम जी रहे हैं। हम भी गुस्सा होना उन लोगों के वास्ते गुस्सा बहुत अच्छा है, बट वो गुस्सा हमारे वास्ते अच्छा नहीं। शास्त्र संबंध जीवन उद्धार करने के वास्ते, जीवन अमूल्य करने के वास्ते, जीवन महान करने के वास्ते, जीवन एक सुगंध सुंदर वैभव करने के वास्ते गुस्सा हमको होना जरूरी है, बट बहुत तो उसको बहुत बहुत उसको बहुत संभाल के लिए लाना है। इसको बारंश बारंश वेदों का, पुराणों का, शास्त्रों का उल्लेख करना है, शास्त्रार्थ सीखना है, अच्छे बुरे को बुरे लोग अच्छे लोगों का संग करना है, बड़े बुजुर्गों का बात सुनना है, जीवन अमूल्य करने के वास्ते। क्योंकि जीवन एक साथ एक बार आया, बार बार जीवन नहीं आता हमारा। ये गुस्सा जीवन हर व्यक्ति को बर्बाद कर देता, बट इसको करना क्या बोले तो गुस्सा नहीं आना बोले तो जब भी हम सूर्य भगवान जब भी सोते हम रात को जब रात को सोने का जरा जल्दी सोने सोने की कोशिश करिए। सुबह हो सके तो सुबह सूर्य भगवान नहीं उठने से पहले 4:30-5 बजे उठकर हम रोज कंटिन्यू उठते ही हमारा करकमल दोनों को हाथों को देकर उसको छुम छुम लेकर हमारे चेहरे के ऊपर मल के भू माता को माता लगाकर अंदर जाकर बिना कुल्ला दांत मंजे खुलना करने से पहले पानी लेकर ठंडा पानी हो दो या गुनगुना पानी हो दो बैठकर पानी एक घूट लेना उसको मुंह के अंदर घुमा घुमा के पीना। कितना पानी हम बैठ के पीते कितना बड़ी आराम से पीते उसको अंदर घुमा के पीते उतना हम मन हमारा गुस्सा उतना शांत बनता। पेट के अंदर मल जमा नहीं होना, पेट सदाभर शांत रहना, अच्छा रहना, साफ सुथरा रहना, स्वच्छले जाते रहना, मूल विश्लेषण करते रहना, ये बहुत जरूरी है। गुस्सा नहीं आना बोले तो साफ सुथरा खाना खाना, करने वाले भी घर के घर भोजन करने वाले भी माता नो बहुत अच्छे से जो भी जब जब भी उन्होंने खाना पकाते उस टाइम पे पूर्व दिक या उत्तर दिक ये ऐसा ऐसा कोना है, एक कोने में उनका मुख होना जाना बहुत अच्छा जरूरी है।
जो भी वो भोजन बनता ना वो अमृत समान बनता हो, खाने के वास्ते बहुत अच्छा है वो ये। और जो है ना सुबह जब हम 4:30 बजे 4:30 5 बजे उठते, हम जब भी उठे मूल विचरण करके आके सोचने जाके आके समय मिले तो स्नान करना बहुत अच्छा है। स्नान करके योगा करो, कपालभाति करो, प्राणायाम करो। सबसे अच्छा सूर्य नमस्कार, कुछ नहीं करने का समय नहीं हो तो सूर्य नमस्कार 12 आसन करना, उसके बाद 10 मिनट ध्यान लगाना, एक ज्ञान मुद्रा ऐसा बैठिए, श्वास अंदर खींचना है, दबाव खींच के आरा बड़ी आराम से ओ ये हम एक 10 मिनट रोज के 10 मिनट करे तो खुद हमको एक ऊर्जा मिलता, उन्नति होता, ब्रह्मज्ञान प्राप्ति होता, शांति बनता, आनंद प्राप्ति होता। आनंद प्राप्ति होते होते परमानंद प्राप्ति होने का संशय आता। जब भी हम सूर्य नमस्कार करते, जब भी ध्यान करते बहुत बढ़िया है। तलवे सामान का परित्याग करिए, गुनगुना पानी पीने की कोशिश करिए, ज्यादा तलीवा सामान का परित्याग करिए, ज्यादा घर के अंदर तेल से तले से सामान का ज्यादा खाने से भी हम जीवन में गुस्सा आता, चिड़चिड़ हो, मन मन अशांत रहता, मन बेचैन रहता। और हो सके तो आंवला मुरब्बा बन दो रोज कंटिन्यू, हो सके तो गुस्सा कम करना बोले तो आंवला मुरब्बा खाना जरूरी है। एक आंवला बन दो या दो आंवला बन दो, दो आंवला खाना उसका पतंजलि में मिल रहा स्टोर में, आंवला मुरब्बा बन दो, आंवला चूर्ण बन दो, ये बहुत अच्छा है। एक चम्मच खा के ऊपर से पानी पीने से बहुत अच्छा है। बच्चों को खट्टा लगता बोले तो आंवला मुरब्बा खिलाए सो चलता, एक कैसा भी खिलाना है बच्चों को, एक आंवला खिलाना है। उसके बाद हो सके तो मिले तो आपको भगवान के दुआ से बेलपत्र मिलता ना, बेलपत्र लेना है। सुबह एक या तीन बेलपत्र को उसको क्या करिए, टुकड़े टुकड़े करके ग्लास में डालिए, हो सके तो उसका तुलसी का पत्ता डालकर वो घोलकर पीने से भी हमारा 1000% हमारा गुस्सा कम होता, बहुत कूल बनते। बेलपत्र घर का बोलते ना, घर का गणपति भगवान चलाते ना, वो दोनों को लेके बारी कुटकर उस रस पीने से हमारा गुस्सा नहीं आता। सबसे अच्छा तो बैठ के पानी पीना, घुट घुट कर पीना, बड़ी आराम से पीना, गड़बड़ से नहीं पीना, कभी पानी ठहर के पानी नहीं पीना। ये नियम करने से हमारा गुस्सा शांत होता है। गुस्सा करने से हमारा कुछ हमको प्राप्त नहीं होने वाला। गुस्सा करने से हमारा सब कुछ जा सकता पर हमको अच्छा नहीं होता। कभी जब भी जीवन में हम जागृत होकर जीवन जियेंगे, जीवन जीने का बहुत हमारे महात्मा लोगों बहुत बहुत सिखा गए, हम जीवन में सीखेंगे कुछ, इस जीवन में उन्नत लाने की कोशिश करेंगे, सीखिए कुछ बनेंगे। जीवन एक अमूल्य है, जीवन अपने वास्ते नहीं, इसको एक धन करना है, पर आत्मा के वास्ते है, उपकार करने के वास्ते है। जी रहे हम भी प्राणी पक्ष में, जी रहे प्राणी पक्ष में व्यत्यास नहीं, हमारे अंदर व्यत्यास नहीं, बट जीना मानव होकर आए ना, मानव होकर जीना, ये जीने का एक बड़ी महत्ता है। जीवन मिला एक बार और गए बोलो तो 184 जन्म लगता, इसको बड़ी अमूल्य से, बहुत अच्छे से, बहुत ढंग से, इसको बहुत अमूल्य से एक बच्चा जैसा वैसा वैसा पालिए, ये आत्मा को सदावृत पालिए, सदावृत देखते रहिए। गुस्सा रहा क्या, आलस आ रहा क्या, लोभ मोह मच्छर आ रहा क्या, चेक करिए, चेक करना है। दूसरों को देख जीना नहीं, हम जीना हम है, इसको सुंदर बनाना है हम है, सुगंध बनाना हम है। वो कर रहे वैसा हम भी करेंगे वैसा, वो कैसे बन दे, हम होना है, हम बनना है। ये जीवन
बार बार नहीं मिलता, मिला एक बार। गुस्सा कम करने का तरीका बहुत है। सबसे फर्स्ट ध्यान करिए, पानी बैठ कर पिए, गुट गुट कर पिए, आंवला मुरब्बे खाइए, आंवला खाइए, बेलपत्र का पत्ता खाइए, योगा प्राणायाम करिए, कपालभाति। ये करने से हमारा गुस्सा कम होता। गुस्सा करने से जीवन में हम बहुत खराब होते। जो व्यक्ति जो जितना गुस्सा करता है उतना रोग आता है शरीर के अंदर। रोग अगर हमारे शरीर के अंदर नहीं रहे तो रोग हम निरोगान है, रोग मुक्त है। जब हमारे शरीर के अंदर गुस्सा रहे तो हम रोगवान है। हंसते रहिए, मस्त रहिए, ये भगवान का है, मुसाफिर है हम, फिक्र कहीं का। भले उसका मर्जी, उसका मर्जी का आया सोने के प्लेट में खा रहे, भले उसका मर्जी भी नहीं आ रहा झोपड़ में है, जो भी है जैसा भी है आनंद मस्त में जिएंगे। हमारा परमधाम मस्त है, सुगंध है, अनंत है, अपरंपर है, परंपरा आनंद परमानंद। जीवन जीने का एक देखेंगे। आज का विषय था गुस्सा। गुस्सा बहुत छोटी चीज है, छोटी सी अंगार है, बट पूरा हम हमारे जीवन को जला जला के राख करती है। ये गुस्सा को बहुत कंट्रोल रखिए, देखते रहिए, इसको संभाल कर रखिए। देखने में छोटा है बट इसका अंगर लगे हुए तो पूरा जीवन सवार पूरा खत्म समाप्त कर देता है। गुस्से को कितना हम संभाल के रखे जीवन में तो उन्नति होता। गुस्सा न करे, गुस्सा करने का आनंद भी हमारा खान पीन में है। घर के अंदर जो भी हम भोजन पकाते खाने समय में उसको सब मल सब सब्जने मिलकर खाने का, सबको दिखा के खाने का, एक बनाने के समय भी बहुत अच्छा खाने का। हमारे अभी आपके समय में सबके मन में ऐसा हुआ कि गोश्त खाए तो सब सब अच्छा है, अगर गोश्त नहीं खा लो तो जीवन में कुछ नहीं। हमारा मन में हमारे मन में लेके सो बैठा है बात, गोश्त खाना जरूरी है। पुण्यात्मा कितना हम इतना पढ़ रहे, डिग्री हमारा क्या क्या पढ़ रहे हम, इतना पढ़ रहे पर सब पढ़ रहे बोला समझ रहे कि हम समझने की कोशिश क्यों नहीं कर रहे। स्टेपल में नॉनवेज में क्या फर्क है, नॉनवेज में स्टेपल में बहुत फर्क है। जो व्यक्ति नॉनवेज खाता जीवन में समझ का वो मन में आने का बात नहीं लेता। खाने में बहुत जैसा जो व्यक्ति जैसा अन्न खाता वैसा मन होता। नॉनवेज कितना खाते हम प्राणी के पत्र होते हम। जगत में अब ये टाइम पे नॉनवेज खाने वाले कौन, हर व्यक्ति मिलता आपको हम दोनों में लगे तो। अगर स्वल्प हमारे जीवन में सोचकर बैठकर हमारे महात्मा क्या करे, कैसे करे, क्या खाए, कैसे जिए, कैसे जिए थे नो, हम कैसे जी रहे, हम क्या कर रहे, उन्होंने क्या करके गए, हम क्या कर रहे, हम देखना जरूरी है। हम युवान है, सूर्यवान है, भक्तिवान है, भाग्यवान है, कर्मवान है, देशभक्तिवान है, हमारे अंदर है क्या, क्या कर रहे हम। ये जीवन में हम बहुत दूसरों को देख के हम बहुत टेस्ट करना पड़ता, देखना पड़ता। ये गुस्सा बहुत बड़ी बात नहीं है, गुस्सा कम करने की वैसा ही करके देखिए। गुस्सा होता प्रतिदिन ये प्रवचन होता, आप हो सके तो कौन सा विषय खोल सकते हैं आप, वैसे विषय के ऊपर हम बात करेंगे। जीवन में आए भगवान ने भिजाए तो इसको बहुत अच्छे से ले जाएंगे, जीवन साफ सुथरा सुंदर बनाएंगे। हम परमपिता परमात्मा के अंश है, जाना वही है, हमारा स्तन वही है। हम बंदर नहीं, हम गधे नहीं, हम जानवर नहीं, हम मानव होकर आए। महामानव होना है, महामानव से महंत होना है, महान से महात्मा होना है। जीवन में जगत गुरु हमको होना है, झाड़ू हम माना है। ये मानव से जो दूसरा व्यक्ति कोई नहीं, इसको बहुत इसको होशियारी से लेकर इसको अच्छा देखकर इसको बैठ करके देखिए। हम देखते ना रोज हम टीवी देखते, वो टीवी जगह देखने जगह में
अपना टीवी देखेंगे, एक जगह बैठ के अपना टीवी देखेंगे, हम एक दिन में क्या करेंगे, क्या करें क्या नहीं, कितने गए, क्या काम करे, क्या अच्छा करे, क्या बुरा करे, क्या अच्छा हुआ, क्या सोच आया, क्या समझ आया, क्या ज्ञान आया, क्या ज्ञान गया, किसको बोले, किसको क्या बोले बोले, किसका दोष आया, कितना पाप लगा, कितना पुण्य करे। एक दिन में हमारा टीवी एक आधा घंटा देखो, हमारा टीवी खुद का टीवी खुद खुद का टीवी हम कब देखने लगते हैं तो हमको जीवन जीने का कला जो मिलता और जीवन जीने का रास्ता होता। जीवन हमारा है, दूसरों का नहीं। आज का विषय बहुत आज का विषय गुस्से का था, बहुत देर हुआ। लच्छाण सिद्धलिंग बोलकुड़े लिंग जरिए सिद्धराम डॉक्टर मुर्गा महाप्रभु जी के हमारे गर्भगृह में उनका ज्योतिष रूप खोल दो, और जो हमारे सबके घर में शांति तृप्ति आनंद रख दो, ऐसा जीने का संकल्प करेंगे। सर्वे जन सुखन भवा, दो बात बोल के विराम दे रहा हूँ। शरणो शांति ओम नमः शिवाय।